नमस्कार दोस्तों, मैं आज आपको चिली चिकन बना के दिखा रही हूँ। दोस्तों मैं आज आपको चिली चिकन बना के दिखाने जा रही हूँ। उसके लिए देखिए चिकन छोटे छोटे पीसों में कटा हुआ है। उसमें मैं नमक डाल रही हूँ मैरिनेट करने के लिए। सोया सॉस डाल रहे हैं, अंदाजे से डालिए। अब अदरक लहसुन पेस्ट डाल देंगे हम लोग। पाउडर मिर्च डाल देंगे, लाल मिर्च। और अब इसको मैरिनेट कर लेंगे। देखिए दोस्तों मैरिनेट कर लिया है सारी सामग्री डाल के। अब हम लोग इसको फ्रिज में आधा घंटे के लिए रख देंगे। देखिए दोस्तों सामग्री है, प्याज को टुकड़ों में काट लिया है, शिमला मिर्च को टुकड़ों में काट लिया है, लहसुन कटे हुए हैं, हरी मिर्च कटी हुई है, अदरक भी कटी हुई है छोटे टुकड़ों में, एक अंडा लिया है और इसके लिए टमाटो सॉस है, चिली सॉस है, विनीगर है और सोया सॉस। बेसन, कॉर्नफ्लावर इसमें पड़ेगा। देखिए दोस्तों अब हम लोग इसमें बेसन और कॉर्नफ्लावर डाल देंगे। एक अंडा भी इसमें डाल देंगे और इसको अपने हाथों से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए दोस्तों मिक्स हो चुका है। अब हम लोग इसको फ्राई करेंगे। देखिए दोस्तों अब हम लोग इसको फ्राई कर लेंगे। तेल डाला है कढ़ाई में, नॉन स्टिक की कढ़ाई है। देखिए दोस्तों चिकन फ्राई हो चुका है। अब हम लोग इसको निकाल लेंगे। ऐसे ही बाकी पीसेस भी फ्राई कर लेंगे हम लोग और उसके बाद प्रोसेस शुरू करेंगे। देखिए दोस्तों तड़के में हम लोग लहसुन, अदरक और हरी मिर्च डाल दे रहे हैं। मिर्च अपनी आवश्यकता के हिसाब से डालिए। देखिए अब हम लोग प्याज डाल देंगे इसमें। देखिए हम नमक डाल दे रहे हैं सॉस की बनाने के हिसाब से। जितना आपको आवश्यकता हो आप उस हिसाब से स्वाद अनुसार नमक डालें, क्योंकि सोया सॉस में भी नमक होता है और टमाटो सॉस में भी थोड़ा नमक होता है। देखिए अब हम लोग सॉस का प्रिपरेशन कटोरी में मिला लेंगे जितना डालना है। सोया सॉस डाल रहे हैं हम लोग, 2 चम्मच डाल दिया है। देखिए टमाटो सॉस डाल रहे हैं हम लोग 2 चम्मच डाल रहे हैं टमाटो सॉस। चिली सॉस डाल रहे हैं, 1 चम्मच चिली सॉस। आप कम ज़्यादा डाल सकते हैं अपने स्वाद अनुसार। प्याज फ्राई हो चुके हैं, गुलाबी हो गए हैं। अब हम लोग शिमला मिर्च डाल के थोड़ा फ्राई करेंगे। ओवरकुक नहीं करेंगे शिमला मिर्च को, क्रंच बना रहे हैं ऐसे इस सब्जी को फ्राई करेंगे। देखिए दोस्तों 1 मिनट के लिए फ्राई हो चुका है। अब हम लोग इसमें विनीगर डाल देंगे। करीब 1 चम्मच विनीगर डाला है। अब जो सॉस हम लोग ने मिला के रखा था वो सॉस इसमें डाल देंगे। देखिए दोस्तों सारे सॉसेस डाल के मैंने थोड़ा सा इसको हल्का सा सॉटे किया है। अब इसमें हम लोग चिकन डाल देंगे। तो 1 मिनट तक हमने इसको पका लिया है सॉस के साथ। अब हम लोग पानी डाल रहे हैं, करीब 1 से 1.5 गिलास डाल दे रहे हैं, क्योंकि हमारा चीज़ें थोड़ी जिस हिसाब से है उस हिसाब से डाल रहे हैं। तो आप ग्रेवी जैसा आपको पसंद आए आप उस हिसाब से पानी डालिए और उस हिसाब से सॉस को भी मैनेज कर लीजिएगा। देखिए दोस्तों मैंने इतना करीब पानी डाल दिया है जितने में सब कुछ अच्छे से डूब गया है। अब इसको पकाएंगे हम लोग, बॉईल करेंगे, नहीं तो चिकन कच्चा रह जाएगा। और ढक्कन से ढक देंगे और मीडियम सिम से थोड़ी ज़्यादा आंच पे रखेंगे। करीब 10 से 15 मिनट तक इसको हम लोग पकाएंगे। देखिए दोस्तों अब 1 चम्मच कॉर्नफ्लावर थोड़े से पानी में हम लोग घोल देंगे और इसको हम लोग सॉस में यानी इसमें डाल देंगे। ये ग्रेवी में हम लोग डाल देंगे। इस वजह से ग्रेवी थोड़ी और गाढ़ी हो जाएगी और टेस्ट भी और अच्छा आ जाएगा। और हम थोड़ा सा स्वीट भी टेस्ट अच्छा लगता है इसका, तो इसलिए थोड़ा सा हम लोग 1 चम्मच चीनी डाल रहे हैं। आप अपनी आवश्यकता के हिसाब से ही डालिए। करीब 650 ग्राम करीब चिकन था, उस हिसाब से बना है ये सब। देखिए दोस्तों गर्मा गर्म चिली चिकन बनके तैयार हो गया है और
आप सब बनाइए, इसको रेसिपी फॉलो कीजिए, मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए अगर नहीं किया है तो, और कमेंट भी लिखिए, शेयर कीजिए दोस्तों को। बहुत बहुत थैंक यू, बहुत बहुत धन्यवाद आप सबका।